जानते हैं क्या होता है? जब भूख लगी होती है तो सूखी रोटी में भी स्वाद आ जाता है। भूख नहीं लगी होती है तो 56 व्यंजन भी लोग बहाना करते हैं कि नहीं मुझे कुछ अच्छा नहीं लगता, नहीं खाना है। उसी तरह से समझिए, यदि परमात्मा से मिलन की चाहत इतनी बढ़ जाए कि उसके सामने सब फीका लगने लगे, तो यह रोग किसको होता है? किसी किसी को होता है। इसलिए वाणी में कहा है, विरह नहीं ब्रह्मांड में बिना सुहागिन नार, सुहागिन आत्म पीव की वतन पार के पार। विरह नहीं ब्रह्मांड में, इस संसार में परमात्मा के विरह में तड़पने वाला कोई नहीं है। विरह का रोग लग जाए। विरह का रोग कब लगेगा? जिसके पास विवेक जागृत हो जाए। विवेक कब जागृत होगा? कहा जाता है कि दुख थे विरह उपजे। दुख तो सभी को होता है। यहाँ जितने लोग बैठे हैं, मैं पूछूं कि क्या कोई सुखी है इसमें? सुख तो है लेकिन दुख भी है। सृष्टि में ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं है जो ये कहते कि मैं किसी दुख से दुखी नहीं हूं। दुखी अवश्य है। हमें सुख भी सहना पड़ता है, दुख भी सहना पड़ता है। इस सृष्टि में ऐसा कोई नहीं हुआ है जिसको दुख न देखना पड़ा। भगवान राम को दुख देखना पड़ा। योगेश्वर श्री कृष्ण को बचपन से लेकर प्रभास क्षेत्र में यदुवंशियों के संहार तक उनको दुख देखना पड़ा है। पांचों पांडवों को 12 वर्ष का वनवास, भगवान राम को 14 वर्षों का वनवास, हरिश्चंद्र को अपने ही बेटे को बेचना पड़ता है, स्वयं भी चंडाल के यहाँ नौकरी करनी पड़ती है। संसार में ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं है जो दुखी न होता हो। और कुछ नहीं तो बुढ़ापे का कष्ट है, रोग का कष्ट है, मृत्यु का कष्ट है, अपमान का कष्ट है, समाज में बदनामी का कष्ट है, कुछ न कुछ तो रहेगा। इसलिए मन जी ने एक सूत्र में कह दिया कि संसार में कोई भी कहीं भी सुखी नहीं है। लेकिन जो इसको विवेक लग जाए, जैसे तुलसीदास जी को जब उनकी पत्नी ने फटकारा, सूरदास को उनकी पत्नी ने उनकी जिस स्त्री से आसक्ति थी वेश्या ने फटकारा, तो दोनों महान संत बन गए, महान कवि, महान संत बन गए। फटकार तो बहुत देरों को पड़ती है, लेकिन हृदय में विवेक होना किसी किसी के पास आता है। वैसे ही जीवन में दुख की घटनाएं घटती हैं। जब राजकुमार सिद्धार्थ ने देखा, किसी वृद्ध को देखा, मरे हुए को देखा, बूढ़े को देखा, तो सोचती है कि मैं भी मर जाऊंगा तो इस सिंहासन को लेकर मैं क्या करूंगा? यदि मेरी प्रियतमा यशोधरा भी एक दिन बूढ़ी हो जाएगी, मैं भी बूढ़ा हो जाऊंगा,